أعوذ بال بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کرام, ہدایت کے اس ہفتہ وار پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ پروگرام ہدایت اپ ڈیٹ کے نام سے کیا جاتا ہے, اور اس پروگرام کا مقصد آپ کے سامنے ہدایت کی جو مالی مشکلات ہیں ان کو پیش کرنا ہے. آج کے اس پروگرام میں میں آپ کی خدمت میں تین قسم کی اپیلیں لے کے حاضر ہوں. جیسا کہ پچھلے ویک ہم نے سٹارٹ کیا تھا کہ پہلی اپیل جو ہے وہ کرونا کے نام سے جو ہے وہ لانچ کی گئی تھی. اس اپیل میں ہم چاہتے یہ ہیں کہ وہ دہاڑی دار مزدور, وہ مومن مزدور جو اس وقت مجبور ہو چکے ہیں اپنی روزی روٹی کے لیے, یعنی نہ وہ کام پہ جا سکتے ہیں اور نہ انہیں دہاڑی مل سکتی ہے, تو اس وجہ سے ان کے گھروں میں فاقوں تک کی نوبت آ چکی ہے. ہم نے بہت کالز ریسیو کی پاکستان سے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ابھی یہ ہدایت کے بارے میں یہ مشہور ہو چکا ہے کہ ہدایت ٹی وی جو ہے وہ غریبوں کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے, تو اس سلسلے میں ہمیں جب کالز ریسیو ہو رہی تھیں تو پچھلے ویک یہ پروگرام ہم نے لانچ کیا. اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ وہ سفید پوش لوگ, وہ مزدور لوگ جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے مگر چونکہ دہاڑی بھی ان کی جاتی رہی ہے تو ابھی ان کو کہیں سے کسی قسم کی کوئی بھی آمدنی نہیں ہے, اور اس وجہ سے ان کے گھروں میں کے چولہے جو ہیں وہ بجھنے کے قریب ہیں. اس اپیل میں کوئی فکس اماؤنٹ نہیں ہے, آپ جو بھی چاہیں ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ہمارا ان کی جو ہیلپ ہے, مدد ہے, وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ان کو آٹا, دالیں, کچھ کوکنگ آئل اور کچھ چاول یہ پہنچائے جائیں. اس کے لیے آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیے اور اپنے مومن بہن بھائیوں کی مدد کیجئے. اور دوسری جو اپیل میں آج لے کے آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, یہ بھی ہم نے پچھلے ویک ہی لانچ کی تھی, اور یہ اپیل ہر سال جو ہے وہ ہدایت لانچ کرتا ہے. اس اپیل میں اسے رمضان پیکج کا نام دیا گیا ہے, اور اس اپیل میں آپ ایک ایوریج پانچ بندوں کی فیملی کے لیے ارینجمنٹس کرتے ہیں, ان کے روزے رکھوانے کا بھی, روزے کھلوانے کا بھی. یہ گزشتہ 10 سال سے بہت کامیابی کے ساتھ اپیل جو ہے یہ چلتی ہے, اور اس اپیل میں اگر آپ 125 پاؤنڈ ڈونیٹ کریں گے تو وہ اس فیملی کے لیے جو ہے جو بھی سلیکٹ کی جائے گی اس کے لیے سحری سے لے کر افطاری تک کا بندوبست جو ہے وہ ہم کر کے دیتے ہیں. میں نے پچھلی دفعہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ تھارو چیکنگ سے فیملی سلیکٹ کی جاتی ہیں, یہ کوئی پیشہ ور مانگنے والی فیملیز نہیں ہوتی ہیں, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو دیندار لوگ ہیں یعنی روزے رکھتے ہیں مگر سفید پوش ہیں اور صرف دال روٹی سے جو ہے وہ سحری کرتے ہیں اور اسی دال روٹی سے جو ہے وہ افطاری کرتے ہیں, مگر آپ کی ہیلپ سے ہم یہ بندوبست کرتے ہیں کہ ان کے لیے اچھی سحری کا بھی بندوبست ہو اور اچھی افطاری کا بھی بندوبست ہو. تو اس کے لیے 125 پاؤنڈ جو ہیں وہ پورے مہینے کا جو ہے ان کا بندوبست کیا جاتا ہے, آپ کی طرف سے انہیں روزے رکھوائے بھی جاتے ہیں اور آپ ہی کی طرف سے انہیں روزے کھلوائے بھی جاتے ہیں. اس میں بھی ہر سال ماشاءاللہ تقریباً 150 فیملیز
जो हैं उनका हम बंदोबस्त करते हैं। इस दफ़ा भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह वो मोमिन जो रोज़े नहीं रख सकते या वो मोमिन जिनको अल्लाह ने बहुत दिया है और वो वैसे ही हेल्प करना चाहते हैं, तो आप जो है वो कॉल कीजिए और अपना नाम लिखवाइए। ये भी मैं हमेशा की तरह दोहराता हूँ कि आप इस प्रोग्राम को, इस अपील को आखिर तक जो है वो छोड़ते हैं, यानी रमज़ान से एक दिन पहले आप जो है वो कॉल कर देते हैं कि हम चाहते हैं कोई हमारी बिहाफ पे वहाँ पे रोज़ा रखे। देखिए, मैंने पहले कहा है कि हम बिना तहकीक के किसी की हेल्प नहीं करते, हम पहले जो है वो सिलेक्ट करते हैं, फैमिलीज़ की बाकायदा इंक्वायरी की जाती है कि वो एक दीनदार फैमिली है, वो मंगता तंगता फैमिली नहीं है, मगर उसके लिए वक्त चाहिए होता है। हम ये नहीं करते हैं कि आपने पैसे भेजे और हम किसी को पैसे भेज देते हैं, नहीं, हम पहले ढूंढते हैं, प्रॉपर इंक्वायरी करते हैं और फिर देखते हैं कि अगर फैमिली इस काबिल है कि उसकी हेल्प की जाए तो हेल्प करते हैं। मैं पहले कॉल सुन लूं, फिर इंशाल्लाह आपसे बात करता हूं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहबा कहाँ से बोल रही हैं? मैं लंदन से बोल रही हूँ। मेहते साहब, आपके पास मेरा नंबर आ गया तो आप हमें ज़रूर कल कॉल करना। मुझे ज़रा नंबर लिख लेने दें। अफ्तारी के लिए दो बंदों का, वो रोज़ों के लिए है जी, तो 100 पाउंड जो है वो कोरोना के लिए जो आप अपील कर रहे हैं उनके लिए। जी ठीक है, इंशाल्लाह मैं कल आपको कॉल कर लूँगा। तो आप ये चाहती हैं कि दो जो हैं वो आप अफ्तारी कराना चाहती हैं और 100 पाउंड आप जो है वो इसके लिए कोरोना के उनके लिए देना चाहती हैं। इंशाल्लाह दुआ तो हम आप लोगों के लिए वहीं से करवाएंगे, मगर फिर भी दुआ करता हूं कि परवरदिगार आपकी तौफीकात में इजाफा करे, परवरदिगार आपकी ख़ानदान को दीन और दुनिया में तरक्कियाँ नसीब हों और परवरदिगार आपके मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब हो। इंशाल्लाह वो लोग जिनसे अफ्तारी का बंदोबस्त किया जाता है वो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं स्पेशली हम कि सुबह भी और शाम भी आप लोगों के लिए वो दुआ करते भी हैं और हम मेक श्योर भी करते हैं कि वो आपके लिए दुआ करें। और जो अदायत टीवी के लिए आप अपील कर रहे हैं उन वो फिर आपको हम फोन पे बताएंगे, आप फोन करेंगे तो। चले इंशाल्लाह मैं कल आपको कॉल कर लूंगा जी। थैंक यू जी। ओके जी, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। देखिए एक बात याद रखिए कि ये जो दोनों अपीलें हैं, पहले वाली चाहे वो कोरोना की है या अफ्तारी की है, इसमें हिदायत को सवाए दुआ के और कुछ नहीं है फ़ायदा, यानी वो लोग जिन तक आपका दिया हुआ रिज्क सॉरी हेल्प पहुंचाई जाती है वो भी हिदायत को दुआएं देते हैं और हमें दुआएं देते हैं, और उम्मीद करता हूं कि आप भी हमें दुआएं ज़रूर देंगे क्योंकि ये एक फैसिलिटी है जो हिदायत आपको प्रोवाइड करता है। इसमें हिदायत टीवी का इटसेल्फ कोई किसी किस्म का सवाए दुआओं के और कोई फ़ायदा नहीं है। तो तीसरी अपील जो मैं लेके बैठा हुआ हूँ वो हिदायत ही की अपील है, और मैंने आपसे 1000 दफ़ा ये कहा है कि हम चाहते ये है कि हिदायत की जो मेंबरशिप है वो 1400 तक पहुंच जाए। अभी तकरीबन 941 या 942 के करीब है, जो तकरीबन 460 मोमिन हमें पूरी दुनिया से चाहिए जो हर महीने सिर्फ 14 पाउंड। ये कोई इतनी बड़ी रकम नहीं है कि यूरोप, अमेरिका, कनाडा या
इवन इन पाकिस्तान इंडिया कि वो मोमिन जो हैं वो 14 पाउंड पर मंथ अफोर्ड नहीं कर सकते, हर कोई आसानी के साथ ये 14 पाउंड जो है ये अफोर्ड कर सकता है। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको ज़रूर कंप्लीट करें, आगे आइए, और ये जो 14 पाउंड की हमारी अपील है पर मंथ वाली मुहिब्बा ने हिदायत वाली, इसको भी कंप्लीट करें जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, गुड इवनिंग सर, कैसे हैं? महाकाल ने अपने फादरों का सिर काट दिया था, उसके सिर पर बकरी का सिर लगा दिया था। बकरी बोलते हैं गोट को, गोट और गोते ये ऑल ड्राउन इन द डीप वाटर्स ऑफ द सी, ये यूनिवर्स है, हम प्लैनेट अर्थ पर हैं। तो इससे बोलते गोत, गोता कास्ट, कास्ट बोलते किस जात से हम बिलोंग करते हैं, हम सभी एक ही इंसान है, ये तो हमने बना दी आगे बढ़कर। बोलता आई एम विद एवरी बॉडी, अगर खुदा जो मेरा मुर्शिद है ना, उसने इंडिया में थ्रू इंडिया ही से फूड फ्री फूड टू एनी बॉडी नीडी हु नीड्स इट। He said, I don't look at the face, I look at the person. If he's in need, I will give him food as long as he like. पहली बार जब मैं गया था ना वहाँ पर, तो पाकिस्तान से 5 कोचे आई थी। हमने वो तुम कैसे क्या कर रहे हो? कहते हमारे फोर फादर्स इनिशिएट बाद आपके मुर्शिद से, उनका बहुत बड़ी प्रॉपर्टी होती है पाकिस्तान में। तो बोले अगर मुसलमानों को पता है हम इस पाथ का, वो हम मार देंगे। बोले दिस पाथ इज परफेक्ट पाथ फॉर एवरीबॉडी, ही डजंट कॉम्प्रोमाइज ऑन द प्रिंसिपल। ही से आई एम हियर फॉर सभी सभी की, बहुत जितने भी मुसलमान हैं, अगर बीमारी है उधर चले जाए, ही विल ट्रीट यू एंड गिव यू फूड, एवरी शेल्टर, बाथ, एवरीथिंग। वेरी गुड नाइट सर। गुड नाइट, थैंक यू। ये मेरे मेहरबान हैं जो हमारे हर प्रोग्राम में, हिदायत की अपील वाले प्रोग्राम में कॉल ज़रूर करते हैं। इनके मशकूर हैं कि ये कॉल करके हमें जो है वो मुझे कम अज़ कम सांस लेने का मौका देते हैं। तो अभी हाजिर होता हूँ, पहले जी कॉल ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम, हिदायत टीवी। जी वालेकुम सलाम अंकल जी, आप मेरा नंबर नोट कर लें तो इंशाल्लाह आप सुबह मेरे से बात करें, तो फिर मैं आपको ना देने हैं पैसे भेजने हैं वो रोजे के लिए। जी जी जी, अफ्तारी के लिए, और फिर जो आप दूसरी अपील कर रहे थे कोरोना के मामले में। जी जी ठीक है, मैं इंशाल्लाह तो, आप अपना नाम बताएंगी? जी मैं मिसेस काजमी बोल रही हूँ। मिसेस काजमी, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक। तो अगर प्लीज आप इस बार मुझे फोन कर लें, मैं आपको डिटेल बता दूँ। जी ठीक है, इंशाल्लाह मैं आपको जो है वो कल कॉल कर लूंगा। जी जी बहुत मेहरबान। ओके जी, दुआ करते हैं कि परवरदिगार आपकी तौफीकात में इजाफा करे, परवरदिगार आपको और आपकी फैमिली को दीन और दुनिया दोनों में तरक्कियां नसीब हों, और परवरदिगार आपके मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब हो जी। बहुत शुक्रिया, ये थी मिसेस काजमी, इन्होंने कॉल की थी, और अभी जो है वो चाहूँगा यही कि ये जो दो अपीलें हैं ये बड़ी ज़बरदस्त अपीलें हैं, और ये आपको एक ज़बरदस्त मौका मिल रहा है। देखिए हर मोमिन या मोमिना जो बीमार है उसे पता है कि मैं रोज़े नहीं रख सकती या नहीं रख सकता। अगर वो चाहते हैं कि उनकी बिहाफ पे एक पूरी फैमिली रोज़ा रखे, यानी उनके सहरी का भी बंदोबस्त आपने करना है, उनकी इफ्तारी का बंदोबस्त भी आपने करना है, और उस के लिए टोटल 125 पाउंड ये कोई इतनी बड़ी रकम नहीं है कि आप सोचे, आप खुद रोज़े रखते भी हैं तो भी आप किसी दूसरे मोमिन या मोमिना का रोज़ा रखवाएं और उसकी इफ्तारी करें तो उसका सवाब जो है वो बेपनाह सवाब है, और इंशाल्लाहुल अज़ीज़ उसका अज्र आपको इस दुनिया में भी मिलेगा और आखिरत में भी मिलेगा। मैं ये आपसे बार बार कहता हूँ कि आप अगर इस वक्त अभी
उनके लिए पैसे नहीं देना चाहते तो कोई बात नहीं है, आप रमज़ान शुरू होने से एक दो दिन पहले तक पैसे दे सकते हैं, मगर मगर हम चाहते ये हैं कि हम ये डिसाइड कर लें कि कितनी फैमिलीज़ को हिदायत ने जो है वो ढूंढना है और कितनी फैमिलीज़ को रोज़े रखवाने हैं। तो उसके लिए आप कॉल करके अपना नाम ज़रूर लिखवा दें। दूसरी अपील जो है वो तो हर वक्त अभी चल रही है और आप यकीन जानिए कि लोगों का बहुत बुरा हाल है। मैं तकरीबन एवरीडे कॉल्स रिसीव करता हूं और उन कॉल्स में क्योंकि वहां पे ये मशहूर हो चुका है पाकिस्तान में कि ये हिदायत टीवी वाले जो हैं वो जेन्युइन लोगों की मदद करते हैं, तो वो अप्रोच करते हैं हमें, कॉल्स करते हैं हमें और रिक्वेस्ट करते हैं कि हम किसी के आगे हाथ फैलाने वाले लोग नहीं हैं, हम चाहते हैं कि किसी तरीके से आप हमारी थोड़ी सी मदद कर दें, हमें आटा ही ले दें, हमें दाने ही ले दें, ताकि हम जो है वो बाइज्जत तरीके से अपनी ज़िंदगी जो है ये दिन जो तंगी के हैं ये गुजार लें। तो मैं आपके सामने फिर कहता हूँ कि तीन अपीलें लेके मैं बैठा हूँ आज, और इन तीन अपीलों का मकसद ये था कि मैं कम बोलूँ, आप लोग कॉल करें और आप लोग बोलें। मेरे लिए मतवातर बोलते रहना जो है वो थोड़ा डिफ़िकल्ट है, तो आप ये जो तीन अपीलें हैं इनमें से किसी अपील में भी हिस्सा ले सकते हैं। एक अपील तो हमने ये कोरोना ने जो हालात बना रखे हैं, कोरोना की वजह से जो मोमिन और मोमिनात वो लोग जो दिहाड़ीदार थे, यानी सुबह जाते थे काम करते थे और शाम को अपनी मजदूरी लेके उसी से आटा दाल ली और घर आ गए, वो लोग इस वक्त सख्त मुश्किल में हैं। इंसानी हमदर्दी के तहत आपसे ये अपील की जा रही है, और फिर इंसानी हमदर्दी ही नहीं, ये हमारा फ़र्ज बनता है कि अपने उन मोमन बहन भाइयों के जो है वो हेल्प करें जो इस वक्त खाने के लिए भी मोहताज हो गए हैं, क्योंकि हर किस्म का रिक्शा बंद हो गया, सो रिक्शा दिहाड़ी लगाने वाला जो बंदा था वो घर बैठा है, रिक्शा लेके जा नहीं सकता। दुकानों पे लोग दिन दिहाड़ी के काम करते थे, कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री में लोग काम करते थे, चलें कंस्ट्रक्शन तो अभी इंशाल्लाह खुल जाएगी, मगर और भी बहुत से लोग जो थे कंस्ट्रक्शन का, एक बात याद रखिए कि कंस्ट्रक्शन में भी सिर्फ वो लोग हैं जो बाकायदा तौर पे रजिस्टर हैं या एम्प्लॉयड हैं डिफरेंट ठेकेदारों की तरफ से, मगर वो लोग इसमें भी शामिल नहीं हैं जो सुबह जाते थे बसों के अड्डे पे या कहीं जहाँ पे मजदूर इकट्ठा बैठते हैं, रोड पे बैठते थे, लोग आते थे और उन्हें जो है वो दिहाड़ी के लिए साथ ले जाते थे। अभी उनका वहाँ पे बैठना जो है वो महाल हुआ है। तो आप मोमिनीन से गुजारिश करता हूँ कि देखो आपको परवरदिगार कहाँ पे लेके आ गए, यूरोपियन ममालिक में आप आके बैठ गए, आप अमेरिका में आके बैठ गए, आप कनाडा में आपके आके बैठ गए, आप हॉलैंड में आके बैठ गए, डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, इंग्लैंड और कुछ नहीं, तो ये वो मुल्क हैं जिनमें आपको हर फैसिलिटी मिलती है, ये वो मुल्क हैं जिनमें आपको सुकून मिलता है, ये वो मुल्क हैं जिनमें आपको इंसाफ मिलता है। तो ऊपर वाले का शुक्रिया अदा किया करो, और उसका शुक्रिया अदा करने का बेहतरीन तरीका ये है कि
कि जो आप किसी भूखे इंसान को खाना खिला सकते हो, किसी प्यासे की प्यास बुझा सकते हो। आप यकीन जानिए कि मैं तो ये फख्र करता हूँ शिया होने पे कि जब हम ज़ियारतों के लिए जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि वो लोग सड़कों पे बैठे हुए खाने लेके और ज़ायरीन के पीछे भागते हैं, मिन्नतें करते हैं कि ये आप हमारा साथ खाना खाइए, आइए हमारे साथ चाय पीजिए। तो वो मोमिन हैं और आप भी मोमिन हैं। मैं मोमिनीन को दावत देता हूँ कि देखो अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करो। हमसे ये पूछा जाएगा कि जब तुम्हारे सामने बैठ के एक अपील रख दी गई कि आपके मोमिन बहन भाई भूखे हैं, तो क्या आपने उनके खाने का बंदोबस्त किया क्या? और मैंने आपसे ये भी कहा है कि कोरोना वाली अपील में कोई फिक्स अमाउंट नहीं है, आप जो डोनेट कर सकते हैं, 5 pounds, 10 pounds, 20 pounds, 100 pounds, जो डोनेट करना चाहते हैं डोनेट कीजिए, और अपने आप को अपने इमामों के सामने और परवरदिगार के सामने सुरखरू कीजिए। क्या यही वो पैसा होगा जो इस दुनिया में भी आपके काम आएगा और आखरत में भी आपके काम आएगा? तो तीसरी अपील जो मैं लेके आपके सामने बैठा हूं वो अपील है हिदायत की इटसेल्फ, क्योंकि पहले वाली दोनों अपीलों में हिदायत का कोई फायदा नहीं है सवाए दुआएं, मगर ये जो तीसरी अपील है मोहिब्बान हिदायत वाली, ये वो अपील है कि जो कामयाब होगी तो बाकी अपीलें कामयाब होंगी। ये वो अपील है जो कामयाब होगी तो हिदायत कामयाब होगा। हम चाहते हैं कि जो हिदायत की एमरजेंसी की अपीलें आपके सामने की जाती हैं वो सिलसिला बंद होना चाहिए। तो वो उसी सूरत में बंद हो सकता है जब हमारी ये 14 pounds वाली जो मेंबरशिप है ये कंप्लीट हो। ये तकरीबन 940 तक पहुंच चुकी है ये अपील जो है, और हमें चाहिए 1400, 400 और 60 मोमिन और चाहिए। ये अपील तो यूरोप के किसी एक शहर से भी कंप्लीट हो जानी चाहिए, हजारों के हिसाब से, लाखों के हिसाब से मोमिनीन यूरोप में बैठे हैं, मगर बहुत स्लो रिएक्शन है आपका इसकी तरफ। चले वो तो आहिस्ता आहिस्ता चलता रहेगा इंशाल्लाह, और एक दिन आएगा इमाम ने चाहा, अल्लाह ने चाहा, तो वो भी कंप्लीट हो ही जाएगा। मगर ये जो दूसरी दो अपीलें हैं इनकी तरफ तो, इनका तो साल में एक दफ़ा, ये रमज़ान वाली तो साल में एक दफ़ा आती है। और ज़रा सोचो, मैं ना यहाँ पे हदीसें कोट करूँगा, मैं ना यहाँ पे को कुरानी आयत कोट करूँगा, क्योंकि मैं आलम दीन हूँ नहीं, मैं तो सिर्फ फीलिंग कोट कर सकता हूँ। कि ज़रा सोचो कि एक फैमिली के जो तकरीबन 4-5 मेंबर्स होते हैं उनकी आप सहरी का बंदोबस्त भी कर रहे हो और उनकी आप अफ्तारी का बंदोबस्त भी कर रहे हो। वो सुबह सहरी भी आप ही के प्रोवाइड किए हुए से करेंगे और वो शाम को अफ्तारी भी आप ही के प्रोवाइड की हुई फैसिलिटी से करेंगे, तो उनके दिल से आपके लिए कितनी दुआएं निकलेंगी। और दुआ वो चीज़ है जिसकी ज़रूरत हम सबको है, हम गुनाहगार लोग हैं, हमें बख्शिश के लिए जो है वो दुआओं की भी सख्त ज़रूरत है और अच्छे कामों की भी सख्त ज़रूरत है। आप सुनते रहते हैं, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, ये दर्द दिल
अगर आप में नहीं है तो फिर इंसानियत ही आप में नहीं है। जरा सा अपने आप, अल्लाह ना करे कि हम में से कोई उस सिचुएशन में हो जिसमें अभी पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में बसने वाले मोमिनीन हैं, यानी वो लोग जो काम करते थे तो गुजारा होता था, ना उनके पास सेविंग्स है, ना उनके पास प्रॉपर्टीज हैं, ना उनके पास कोई और जरिया इनकम है। तो उनकी इस मुश्किल घड़ी में आप उनके खाने का बंदोबस्त कर देते हैं, आपका खुदा आपसे कितना खुश होगा और आपके आइम्मा आपसे कितने खुश होंगे, और वो घर वाले जो आपके लिए दुआएं करेंगे वो चूंकि सच्चे दिल से निकली हुई दुआएं होंगी, तो उनका असर आपको, उनका फायदा आपको इंशाल्लाह इस दुनिया में भी मिलेगा और आखिरत में भी मिलेगा। मोमिनीन, मैंने आपसे पहले कहा कि मेरी बातें सिर्फ इधर से सुन के इधर से मत निकालो, कल पछताओगे जब वहां पे हिसाब किताब शुरू होगा। मरना हम सब ने है, इसी कोरोना का ही देख लो, किसको पता है कि कब लिखी है और कब चले जाएं। लाखों के हिसाब से लोग इससे जो है वो इफेक्ट हो रहे हैं और हजारों के हिसाब से डेली जो है वो लोग मर रहे हैं। ऐसे मौके पे आपको एक ऐसे काम की तरफ बुला रहा हूं जो कामयाबियों ही कामयाबियों का नाम है। कह रहा हूं कि इसमें देखने या सोचने वाली क्या बात है, इसमें सोचने वाली क्या बात है कि आप एक फैमिली को पूरे महीने के रोजे रखवाने जा रहे हो, आप एक फैमिली को पूरे महीने की अफ्तारियां कराने जा रहे हो, और वो भी सिर्फ 125 पाउंड में। 125 पाउंड भी कोई ऐसी अमाउंट नहीं है कि यूरोप में बसने वाले अफोर्ड ना कर सके, या 125 पाउंड से उनकी जो है वो गुर्बत में चले जाएंगे। खुदा के लिए अपनी जिम्मेदारियों का मेरी कौम एहसास करो, इंफरादी जिंदगी गुजारना छोड़ दो, आप एक कौम का हिस्सा हैं। इस वक्त आप जानते हैं कि पाकिस्तान में स्पेशली आपकी हेल्प की कितनी जरूरत है, तो आपको आगे आना चाहिए, पाकिस्तानी भी बनो या उसको भी छोड़ो, इसमें कौमियत का तो वो नहीं है, मगर कौम की हैसियत से सोचो, एक मोमिन की हैसियत से सोचो कि मैं एक दूसरे मोमिन के घर के चूल्हे जलाने के लिए कुछ दे रहा हूं, तो उसका अज्र आपको बेशक बे इंतहा मिलेगा। आपने सुना है, आपने देखा है, आपने पढ़ा है कि एक कॉल सुन लूं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब मोहतरम, मैं ऐसे काजमी फ्रॉम बर्मिंघम। जी काजमी साहब, जनाब आपकी कावशों को देखते हुए और फिर आपकी हिम्मत को दाद देने को भी जी चाहता है। थैंक यू सर। मेहनत और हार्ड वर्क से और अपना टाइम निकाल के और कर रहे हैं, तो खुदा अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में इजाफा करे। आमीन आमीन। तो इंशाल्लाह जो जो आपने कोशिश जारी रखी, इंशाल्लाह एक ना एक दिन आप ये मेंबरशिप वाली जरूर अपनी इस कोशिश में कामयाब होंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मौला पैंतन पाक
आपका साथ देंगे, इंशाल्लाह सबका साथ देंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो मैं अपनी तरफ से 125 पॉइंट ये जो आपकी रमजान के लिए, जी रमजान के लिए, तो इंशाल्लाह मैं अभी नहीं तो सुबह 800 रुपए पेपाल के थ्रू में ट्रांसफर कर दूंगा जी आपके अकाउंट में इंशाल्लाह। जी ठीक है, मगर एक बात याद रखिए कि ये जो है ये इस्लामिक थॉट वाले अकाउंट में करने हैं आपने। जी जी, आपके पास वो अकाउंट है, अगर नहीं है तो इनसे कंट्रोल रूम वालों से आप ले सकते हैं। जी चले ठीक है, मुझे उनसे ठूक कर दीजिएगा, ये मैं उनसे अभी अभी हो जाएगी बात उनसे। आपको वहाँ पे कॉल करनी पड़ेगी। जी चले, नंबर कौन सा जहाँ पे आपने पहले कॉल की थी ना? अच्छा ठीक है ठीक है, उसी पे। जी जी जी, ओके जी, अल्लाह हाफिज़ अल्लाह हाफिज़ जी अल्लाह हाफिज़। तो नाज़रीन ये थे काज़मी साहब बर्मिंघम से, इन्होंने एक फैमिली को रमज़ान के लिए जो है वो सपोर्ट करने का ऐलान किया है। दुआ करते हैं और इंशाल्लाह इनके लिए दुआ तो वो लोग करेंगे जिनकी सहरी और अफ्तारी का ये बंदोबस्त कर रहे हैं, और मैंने देखा है। और आप यकीन जानिए कि एक घर में मैं गया जिनकी हमने सपोर्ट की हुई थी, तो शाम को अफ्तारी पे मैं उनके घर चला गया, जिस तरीके से उस फैमिली ने रो रो के, यानी वो देखते थे कि नमक से रोज़ा खोलते थे, अभी सामने खजूरें पड़ी हैं, सामने जो है वो पानी पीते थे तो शरबत रूह अफजा का भी पड़ा है, और ये नहीं है कि सिर्फ दाल पकी पड़ी है, चिकन पड़ा हुआ है। तो यकीन जानो कि रो रो के उन्होंने उन लोगों के हमारे लिए भी दुआ की, हिदायत के लिए भी दुआ की, और उस फैमिली के लिए, क्योंकि हम उन्हें बताते हैं कि ये आपको ये सपोर्ट जो है ये फला मिस्टर या मिसेज या फला फैमिली की तरफ से जो है वो मिल रही है। तो रो रो के उन्होंने परवरदिगार से अपीलें की, दुआएं की, आपके मरहूमीन के लिए भी दुआएं की, आपकी फैमिली के लिए भी दुआएं की, और जब वो दुआ मांगी जाए जो सच्चे दिल से मांगी जाए तो वो सीधी आसमानों पे पहुंचती है। तो मैं भी आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए ये आप यकीन जानिए कि एक ऐसा फैसिलिटी हिदायत आपको दे रहा है, एक ऐसी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड कर रहा है, आपको ही नहीं उन मोमिनीन और मोमिनात को पाकिस्तान में जो गुर्बत की इंतहाई नीची लाइन पे हैं उनको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, आप लोगों को आपस में मिला रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाहुल्अज़ीज़ वो जो दुआएं हिदायत के लिए करते हैं या हमारे लिए करते हैं वो ज़रूर कबूल होंगी। तो ये इसमें सिर्फ आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इंतज़ार मत करो, आप मोमिनीन को पता है कि आपने रोज़ा रखना है या नहीं, मगर इवन इफ मैं कहता हूँ कि अगर आपने रोज़ा रखना भी है तो ज़रा सोचो तो सही कि एक दीनदार एक गैरतमंद फैमिली के आप सहरी और अफ्तारी के बंदोबस्त कर रहे हो तो उसका अजर आपको बे इंतहा मिलेगा। और दूसरी बात जो मैं बार बार कहना चाहता हूं कि नहीं आप बड़ी रकम दे सकते, कोई बात नहीं, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अंकल, कैसे आप? ठीक है जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। कौन साहब कहाँ से? मैं मिस्टर सलीम बात कर रही हूँ। मैंने दूसरी डोनेशन हॉटलाइन पे अपना नाम लिखवा दिया, मैं इंशाल्लाह 250 हम पे कर देंगे। जी ठीक, रमजान अपील के लिए। जी ठीक है, 250 रमजान अपील के लिए। जी बस बेटा दुआ करते हैं मिसेस सलीम के परवरदिगार आपकी तौफीकात में इजाफा करे, परवरदिगार आप
को और आपकी फैमिली को दीन और दुनिया दोनों में तरक्कियां नसीब हों, और परवरदिगार आपके मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में जगह नसीब हो, और इंशाल्लाह ये जो दो फैमिलीज रोज़ा रखेंगी और सारी करेंगी, ये इनसे आपके लिए स्पेशल दुआ कराई जाएगी। शुक्रिया, शुक्रिया। ओके बेटा, ओके, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। तो नाज़रीन, जैसा कि मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा था कि देखो, खुदा गवाह है, मैं जब ये अपीलें दोनों लेके बैठता हूँ तो मैं खुश होता हूँ। खुश इसलिए होता हूँ कि इस अच्छे काम में मैं आपकी सपोर्ट कर रहा हूँ, और इस अच्छे आपकी सपोर्ट की वजह से मुझे भी लोग दुआएं देते हैं वहाँ पे, और हिदायत को भी दुआएं देते हैं। तो मैं ये फील करता हूँ कि मैं इंशाल्लाह उन मोमिनीन और मोमिनात की दुआओं के सबब परवरदिगार मुझे भी बख्श देंगे, परवरदिगार मेरे भी गुनाह बख्श देंगे। मगर आप लोगों को ये चाहिए कि ये तो ऑनेस्टली लाइन लग जानी चाहिए कॉलों की। ये मैंने पहले कहा, जरूरी नहीं है कि आप रोजा नहीं रख सकते इसलिए दो, बाबा रख सकते हो रोजे, मगर किसी और मोमिन फैमिली के रोजे रखवाना और अफ्तारी कराना, इसके इसका आजर तो सोचो। इसमें कोई आपको कन्विंस करने की जरूरत नहीं है, आपने खुद को खुद कन्विंस करना है कि ये मैंने पहले कहा, मेरी बातें जो होती हैं लोग बाज़ औक़ात बुरा मान जाते हैं, कि हज, उम्रे, ज़ियारतें, हर साल हम ज़ियारतों और उम्रों के लिए चल पड़ते हैं हर साल, मगर कभी सोचा है? किसी से पूछ लेना, किसी आलम दीन से पूछ लेना कि आपने पैसे इकट्ठे किए थे उम्रा या ज़ियारत पे जाने के लिए, मगर आपको एक सैयद फैमिली मिल गई जो भूखे थे, तो आपने वो जो जमा पूंजी उम्रे या ज़ियारत के लिए रखी हुई थी वो उस फैमिली को दे दी। ये वाकयात जो है वो मिलते हैं। क्या उसका क्या अजर मिलेगा, ये आप सुनते हैं, कोई कंपैरिजन ही नहीं है उस अजर का। उसका ये मतलब नहीं है मेरा कि आप हज पे ना जाओ या ज़ियारतों पे ना जाओ, अफोर्ड कर सकते हो बिस्मिल्लाह जाओ, मगर ये भी याद रखो कि एक गरीब को, उसको छोड़ो, आपने एक मशहूर वाकया सुना होगा कि एक तवायफ थी, वो कहीं से गुजर रही थी तो उसने देखा कि एक कुत्ता प्यासा बैठा है, वो तड़प रहा है प्यास की वजह से। उसने उस कुत्ते की प्यास बुझाई और उस कुत्ते की प्यास बुझाने की वजह से उसके सारे गुनाह भी माफ हुए और जन्नत की बिशारत भी मिली। ये आपने सुना होगा, मैं कुत्ते के लिए भी नहीं कह रहा, मैं तो इंसान के लिए कह रहा हूं। क्या हो, एक भूखे प्यासे इंसान के खाने और पीने का बंदोबस्त कर दो, इसमें सोचा ना करो। बहरहाल हाजिर होता हूं, मुझे अभी एक वक्फे पे जाना है, और हाजिर होता हूं वक्फे के बाद, और उम्मीद करता हूं कि तब तक आपका जमीर भी आपको झंझोड़ चुका होगा। एक वक्फे के लिए चलते हैं, फिर मिलते हैं।